दोस्तों क्या आप किसी ऐसे बाग की सैर करना पसंद करेंगे जिसमें माली हर साल सात मिलियन से ज्यादा फूल हाथ से लगाते हों किसी भी शहद की मक्खी को खुशी से बेहाल कर देने के लिए ये काफी फूल है क्यूकन की सैर सफर कहानी हॉलैंड शार आइए मेरी इस फूलों के रंगों से भरी सफर कहानी में कदम रखिए मैं और मोना आपको हॉलैंड के खुशनुमा क्यूकन ऑफ गार्डन्स के सनसनी खेज सफर पर साथ ले चलेंगे चश्मे तस्वुर में अपने आप को एमस्टरडेम से रवाना होती एक सियाहती कोच में सवार महसूस कीजिए दुनिया के मुख्तलिफ से आने वाले बेताब मुसाफिरों के साथ जब हम अपने एडवेंचर पर रवाना होते हैं तो फूलों के हुस्न जमाल से लुत्फोजी की उम्मीद और जोश हमें आपस में दोस्त बना लेता है गोया, हम सब जमीन पर फूलों के सबसे मशहूर अजायबात में से एक को दरियाफ्त करने के लिए तैयार हैं। हमारी कोच आर्म झील के पानियों को पीछे धकेल कर हासिल शुदा जमीन पर पहले स्किफोल एयरपोर्ट के मजाक और फिर खेतों के पास से गुजरती है दिलकश देही इलाके कोच की खिड़कियों से किसी परियों की कहानी का पस महसूस होते हैं कुादा और बगैर किसी ऊंच नीच के हरे भरे खेतों में सीधी अतार में बनी छोटी बड़ी नहरों के किनारों पर उगाए हुए यकसा कामत दरख्तों की तवील अतारे न कहीं घने जंगल न बरतानिया जैसी हल्की पहाड़ी ऊंच नीच बस ऐसे मैदानी सब्जाजार जैसे एस्ट्रोटर्फ बिछी हो और इनमें सब्जा चढ़ते सेहतमंद मवेशियों के गिरो कहीं दूर घूमती हुई दिलकश विंड मिल्स अब हम अपनी मंजिल के करीब पहुंच रहे हैं अब खेतों में लहराते मुख्तलिफ रंगों के ट्यूलिप्स किसी दिलकश पैचवर्क लिहाफ़ का मंजर पेश कर रहे हैं इन खेतों में उगाए हुए ट्यूलिप्स के रंगों की बहार गोया जमीन पर बिखरी आरोप बिक्री औसा ऐसा लगता है हॉलैंड के वजूद का मकसद ही ये है की वो ट्यूलिप्स के खेतों जैसे जिंदा शाहकार तकलीफ करे डेढ़ घंटे के परत अगेज सफर के बाद आखिरकार हम टूकिनॉफ गार्डन्स के मरकजी दरवाजे पर पहुंच गए सयाहों की बड़ी तादाद के बावजूद हर मरहले पर यूरोपी तहजीब का रख रक रखाव और एक दूसरे के ख्याल का मुजाहरा मरकजी दरवाजे से दाखिल हुए तो वसीो अरीज बाग का मुफ्त नक्शा हासिल किया पार्क के दिलकश माहौल में आगे बढ़े तो यू लगा जैसे फूलों के यूटोपिया में पहुंच गए हैं माहौल में रची बसी खिलते फूलों की महक और ताजगी बाघ की दिलकशी इस दर्जे के सांस बंद होती हुई महसूस हो यूँ लगता था इस बाग के फूलों से लदे गुंज, बिखरे तालाब और शादाब दरख्त और पौधे किसी फनकार के कैनवस पर मुख्तलि रंगों की तरह बिखरे हुए है दुनिया के हर कोने से लाए गए फूलों की एक एक किस्म को एहतियात से पेंट किया गया है सुर्ख, पीले जामुनी और उनके दरमिया रंगों में मौजूद हर रंग का फूल अपनी पनखड़ियों का रक्त दिखा रहा है और अपने मुतहरक रंगों के साथ हमारा इस्ताल कर रहा है लेकिन ये सिर्फ ट्यूलिप्स नहीं है जो यहाँ स्पॉटलाइट तवज्जो हासिल करते हैं हा डोडिल्स गुलाब और लाता दूसरी में मिलकर हम आहंगी से रक्त करती नजर आती हैं। सब मिलकर रंगों की एक हंगामा खेज टेपेस्ट्री बनाते हैं बाघ के सब्ज़ादारों से गुजरते हुए एक दिलकश म्यूजियम से मुलाकात हो जाती है जो हमें ट्यूलिप्स की दिलचस्प तारीख की गहराई में जाने में मदद करता है हमें वक्त के साथ पीछे ले जाता है सत्रहवीं सदी में हॉलैंड में मौजूद ट्यूलिप के जुनून और कारोबारी अहमियत से आगाही होती है इन नाजुक फूलों की नाकाबले यकीन कदर के बारे में मालूम मिलती है म्यूजियम क्या है एक दिलकश कहानी की नकाब कुशाई है जिसमें डच तारीख में ट्यूलिप्स के भरपूर विरसे और सकाफती अहमियत पर रोशनी डाली गई है बागात के हुसन से मशहूर और इसमें खुद को खोने के शौकीन सयाह खुशरंग फूलों की इंफरादी तलाश में हर जाने बिखर जाते हैं घूमते फिरते रास्तों पर चहल कदमी करते हुए मैं और मोना अपने आप को फूलों के निहायत एहतियात से तैयार किए गए कतरो से घिरा हुआ पाते हैं। हर कुंज अपने तौर पर और अपनी जात में एक शाहकार है रंगों और खुशबुओं के इस क्लाइडोस्कोप के दरमियान चलते फिरते बच्चों जैसी हैरत का एहसास न ना करना नामुमकिन है बिल आखिर बाग के घूमने का वक्त अख्तितम के करीब है। हम बाग के अंदर वाकई दिलकश रेस्तुरान की तरफ चल देते हैं भूख प्यास के अपने तकाजे है हम एक शानदार सब्जी खोर खाने का इंतखब करते हैं जो तमाम तवक से बेहतर साबित होता है सूप का एक भाप उड़ाता प्याला हमारी तलब को तस्किन पहुँचाता है हम कुदरतीयकों का मजा लेते हैं आपस की गुफ्तु में न सिर्फ भरपूर बस्ती रंगों की दावत की तारीफ करते हैं बल्कि वेजिटेरियन खाने की लजतों और आला मैार की भी अब हम क्यूकिन गार्डन को अलविदा कह रहे हैं। हम फितरत की ऐसी शान शौकत का तजुर्बा करने पर शुक्र गुजार है बिला कम अज़ कम हमारे लिए ये दुनिया के खूबसूरत तरीन बागत में ऐसी एक है इसे देखना जिंदगी का एक यादगार तजर्बा था आज के दिन ने हमारे जहनों पर जो यादें नक्श की हैं, वो शायद जिंदगी भर हमारे साथ रहे रुख्सत होने से पहले आपके लिए चंद दिलचस्प हक क्या आप जानते हैं कि क्यूकिन गार्डन में हर साल सात मिलियन से ज्यादा फूल लगाए जाते हैं नीदरलैंड जिसे अक्सर दुनिया का ट्यूलिप कैपिटल कहा जाता है सालाना चार चारिया तीन बिलियन टूलिप बल्ब तैयार करता है जो पूरी दुनिया के बागात और फूलों के इंतजाम की जरूरत को पूरा करते हैं लिहाजा अगली बार जब आप अपने आप को हॉलैंड में पाए तो यकी बनाए की एक सनसनी खेज सफर जरूर हो जहाँ फितरत अपना जादू जगाती है ऐसा बाघ जहाँ ट्यूलिप्स का राज है जहाँ खाप खिलते हैं और हवाए मुस्कुराती है